अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम आपके लेकर आए हैं ब्रदर की मशीन स्टील बॉडी में। ये ब्रदर की ओरिजिनल मशीन है स्टील बॉडी में। स्टील बॉडी का वजन ये फ़ायदा होता है कि आप इधर सीज़र वगैरह रखते हैं या कोई भी लोहे की चीज़ रखते हैं तो इसका बेड ख़राब नहीं होता। ठीक है, दर्जियों के लिए बहुत बेहतरीन मशीन है। इसकी रीसेल वैल्यू ज़्यादा होती है क्योंकि ये मशीन ख़राब नहीं होती, इसका कलर ख़राब नहीं होता। जिस तरह ये मशीन साफ़ सुथरी है इसी तरह इसका टांगा भी बिल्कुल साफ़ सुथरा है। ठीक है, दाना नहीं देती, टॉप नहीं करती। ठीक है, मोटा कपड़ा, बारीक कपड़ा, जिस तरह मर्ज़ी कपड़ा हो वो खुद ब खुद एडजस्ट करती है। ये ब्रदर की मशीन है। ठीक है, बिल्कुल बेवाज मशीन है। ठीक है, जो भाई लेना चाहता हो कोई रब्ता करके ले सकता है। ऑल ओवर पाकिस्तान में डिलीवरी की सुविधा मौजूद है। अब आप घर बैठे भी मशीन मंगवा सकते हैं। इसका तरीकाकार ये है, पेमेंट लगवाएं। जैसे ही आपकी पेमेंट आएगी 24 घंटे के अंदर अंदर मशीन आपके घर तक, आपकी शॉप तक पहुंचा दी जाएगी। पेमेंट सारी एडवांस होगी। पेमेंट लगवाने के बाद 2 घंटे के बाद आपको बिल भी सेंड कर दी जाएगी। जो आपके शहर में करीब 3 ऑफिस होगा उधर से आप रिसीव कर सकते हैं। ये आपको मशीन दिखा रहा हूँ, बिल्कुल जेनवन मशीन है। इसका कलर सारा जेनवन है, दोबारा कलर की गारंटी है। ये देखें, स्टील बॉडी मशीन है। ठीक है, ये बहुत कम मॉडल इस तरह के आते हैं। बाई चांस ही कंटेनर में इस तरह के पीस आते हैं। ठीक है, स्टील बॉडी में ये ब्रदर स्टील बॉडी में मशीन है। इसका टांगा बहुत बेहतरीन है। आम मशीन की निस्बत इसका टांगा बहुत ज़बरदस्त होता है। ऑयल वाली मशीन है, हाई स्पीड मशीन है। जिस मशीन में ऑयल चलता है वो हाई स्पीड मशीन होती है। ठीक है, तो जितनी चाहे इसकी स्पीड बढ़ाकर स्टिच कर सकते हैं। ये आम मशीन जो होती है वो ज़्यादा स्पीड पर नहीं चलती है। जो जितनी भी जोकी वाली मशीनें आती हैं हाई स्पीड में मशीनें होती हैं। ब्रदर की मशीन भी इसी तरह है, ये हाई स्पीड की मशीन है। इसके अंदर ऑयल पंप लगा हुआ है। ठीक है, जो कि पूरी मशीन को तेल फराहम करता है। उसके बाद ये जो स्टील बॉडी की मशीन है, जो इसका बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा ये आपको यही है कि इसके जो जैसे मोबाइल पर प्रोटेक्टर लगा होता है, ठीक है, ये ख़राब नहीं होता। जैसे उसी तरह ये मशीन का ओरिजिनल बाहर से समझ ले प्रोटेक्टर लगा आया। ये मशीन सीज़र रखें, कोई भी लोहे की चीज़ रखें, ये ख़राब नहीं होगी। जो भाई लेना चाहता हो फौरी रब्ता करके ले सकता है। उधर हमारा एड्रेस भी लिखा है। दुकान विज़िट करना चाहता हो दुकान विज़िट भी कर सकता है। जहाँ पर से आप वीडियो देखें वहाँ पर एड्रेस भी लिखा है, व्हाट्सअप नंबर भी लिखा हुआ है। व्हाट्सअप पर रब्ता करके सारी डिटेल हासिल कर सकते हैं। हमारी दुकान का एड्रेस भी लिखा है, दुकान विज़िट भी कर सकते हैं। अगर आना चाहते हैं वो आ सकते हैं, मोस्ट वेलकम। अगर नहीं आना चाहते हैं तो घर बैठे मशीन मंगवा सकते हैं। अगर आपको अकेला हेड चाहिए आपको अकेला हेड मिल जाएगा। अगर मुकम्मल मशीन चाहिए मुकम्मल मशीन मिल जाएगी। अगर चौकी के साथ चाहिए, बैठने वाली चौकी होती है 250 वाट की मोटर के साथ, वो भी मिल जाएगी आपको। ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़।